चश्मा पहन के बेवकूफ बनाने की जरूरत नहीं है हमें। चलाओ पहले, ये लो, देख क्या रहा हो भैया, ये लो। क्या गलती हो गई भाई जी? अरे अभी भी नहीं देख रहा हूँ, अभी भी देख रहा हूँ, लो ये लो। क्या गलती हो गई भैया? क्या पैसा लेकर घूमना पड़ता है चिकन खाने के लिए? अच्छी हुई है यार। मैं जब दिल्ली में बढ़ेगी महंगाई, फिरोज कुरैशी मचाएंगे तब आई। 500 रुपए किलो भी हो जाएगा तब भी फ्री खिलाऊंगा, एक के साथ एक फ्री दूंगा, साथ एक फ्री चिकन दूंगा। मेरा शाही चिकन चंगेजी ड्राई फ्रूट से भरा हुआ, 200 मसालों से भरा हुआ, 72 मसालों की चटनी के साथ एक के साथ एक फ्री दूंगा। दिल्ली पूरी इंडिया में नहीं मिल पाएगा भैया, सब बोलते हैं ऐसा, चश्मा पहन के बेवकूफ बनाने की जरूरत नहीं है हमें। तो खाने के लिए खाना पड़ेगा भैया। जहांगीरपुरी, कुशल सिनेमा चौक, अली चिकन कॉर्नर।